जंजीरों में नहीं बेटियां, सपनों की उड़ान उड़ रही बेटियां। प्रदेश की बेटियों में खूब प्रतिभाएं हैं और उनकी यह प्रतिभाएं प्रदेश के समृद्ध विरासत को भी आगे बढ़ा रही है। बेटियां अपने सपनों के साथ साथ विकसित छत्तीसगढ़ के सपने को भी पूरा कर रही हैं। बिलासपुर की हमारी बेटी निशा यादव अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी किलिमंजारो पर तिरंगा फहराकर देश का नाम रोशन करना चाहती है। इसकी जानकारी माननीय मुख्यमंत्री श्री विष्णुदेव साई जी को हुई। हाँ, खुश रहिए। और कैसे हैं आप? अच्छी हूँ सर, आपका आशीर्वाद मिलेगा तो और अच्छी हो जाऊंगी। बिल्कुल आशीर्वाद मिलेगा। कहाँ बिलासपुर रहती हैं? बिलासपुर चिंगराजपारा सर। अच्छा, आपके पिताजी का क्या शुभ नाम? श्याम कार्तिक यादव सर, ऑटो चालक है। अच्छा, ऑटो चलाते हैं। और आप पर्वतारोही हैं? जी सर जी। कहाँ जा चुकी हैं? ये 13 जुलाई को मैं यूरोप महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी को करके आई हूँ सर। अच्छा। और अभी मेरा अफ्रीका महाद्वीप जाने का है। अच्छा, आप किलिमंजारो में तिरंगा फहराना चाहती हैं अफ्रीका महाद्वीप में? अभी ये छोटे को करने के बाद मैं डायरेक्ट माउंट एवरेस्ट जाना चाहती हूँ सर। अच्छा, माउंट एवरेस्ट भी जाना चाहती हैं तो बिल्कुल जाइए, है ना? हम लोग से जो सहयोग होगा बिल्कुल करेंगे, आप चिंता मत करिए। जी सर, मुझे जनवरी में जाना है और 1 महीने पहले ही मुझे फीस देनी है ताकि मेरा फ्लाइट और वीज़ा सब प्रोसेस कंप्लीट हो सके सर। अच्छा, तो दिसंबर में चाहिए, अगले महीने चाहिए? जी सर, मुझे दिसंबर में ही महीने में ही शुरू हफ्ते में ही मुझे पेमेंट कर देना है सर। अच्छा, बिल्कुल बताइएगा कि कर देंगे, है ना? सहयोग करेंगे, आप निश्चिंत रहिए। बहुत बहुत शुभकामनाएं, आशीर्वाद, आगे बढ़िए, छत्तीसगढ़ का नाम रोशन करिए, अपने माता पिता का नाम रोशन करिए, ठीक है? माननीय मुख्यमंत्री श्री विष्णुदेव साई जी की संवेदनशीलता के कारण अब प्रदेश की बिटिया अफ्रीका महाद्वीप की सबसे ऊंची चोटी किलिमंजारो पर तिरंगा लहराएगी। छत्तीसगढ़ की हर बिटिया का सपना होगा साकार, क्योंकि प्रदेश में है विष्णु सरकार।